हे एवरीवन, हाँ स्वागत है आपका एक और नए व्लॉग में। और अभी टाइम हो चुका है कुछ 9 बज के और यहाँ आई थी बारिश और अभी हो रहा है। यहाँ सुबह आई थी जब मैं दूध लेने गई थी नीचे। देखो मौसम है यहाँ का बहुत अच्छा। देखो और मैं उठ चुकी हूँ। हेज़ल सो रही है। अभी संडे है तो वो उसका जब मन करेगा तब उठेगी वो संडे वाले दिन तो। और आज बनाएंगे हम आलू के पराठे तो उसको बहुत पसंद है। मैं आपको दिखाती हूँ वो सो रही है। अब इसमें डालते हैं बारीक कटी हुई लहसुन। जब ये ब्राउन हो जाएगी फिर हम प्याज डालेंगे। देखो ये ब्राउन हो चुकी है। अब हम डालेंगे प्याज। ये हमने डाल दिए हैं प्याज। क्या था ये जो सब्जी बना रही थी मैं माना, मैं सराफत हेजल के लिए आलू पूरी बना देती हूँ, है ना। अब हम डालेंगे जो ये मैंने मिक्स करके रखा हुआ है, टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च। चटनी नहीं है, ये हमने मैश करके रखा हुआ है, ग्राइंड करके रखा हुआ है पूरा। और वो हम इसमें मिक्स करेंगे। ठीक है, ठीक है। जब ये ब्राउन हो जाएंगे थोड़े और, ये देखो ये ब्राउन हो चुके हैं, दिख रहे होंगे आपको। अब इसमें डालेंगे हम जो टमाटर हमने पीस के रखे हुए थे वो। कम कर लेना फ्लेम। और फिर आपको ऐड करना है। फिर उसके साथ ही मैं डाल देती हूँ नमक। साथ ही मैं डाल देती हूँ इसमें नमक। अब हम गैस की फ्लेम थोड़ी सी ज़्यादा कर लेंगे। देखो ये कुछ दिख रही है वैसी, इसको थोड़ी देर और पकाएंगे। फिर हम डालेंगे इसमें मसाले। अब इसमें ना ये ऐसा हो गया। अब हम इसके बिल्कुल कम करके फ्लेम, इसमें डालेंगे मसाले। तो नमक हमने डाल दिया था, तो थोड़ी सी मिर्ची, इतनी सी, और बस थोड़ी सी हल्दी, और पूरा ये भर के धनिया पाउडर। थोड़ा और डाल लेते हैं धनिया पाउडर तो। और थोड़ा सा ना गरम, इतना सा बिल्कुल गरम मसाला, और कुछ भी नहीं। इसको इसमें मिक्स करेंगे। क्योंकि हमने हरी मिर्च भी डाली हुई है ना, तो हम कम ही डालेंगे मिर्ची। अब इसमें जो ये इसमें मैंने आलू किया था उसमें मैंने पानी डाल लिया था। अब वो पानी इसमें हम डाल देते हैं। अब इस फ्लेम ऑन मतलब ज़्यादा कर देते हैं, हाई। देखो ये आलू मैंने पहले ही ऐसे करके रखे हुए हैं, हमें डायरेक्ट इसमें डाल देंगे। ठीक हो जाएगा जब। ये देखो ये अब कुछ ऐसा दिख रहा है, मतलब ग्रेवी सी हो गई है। हम इसमें डालेंगे मैश किए हुए आलू। अब इसमें मिक्स करके इसमें जितना आपको पानी चाहिए उतना ऐड कर सकते। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। हमने ज़्यादा नहीं करना, थोड़ा ही करना है।
तो ऐसे थोड़ी मतलब तरी करनी है, इतनी ज़्यादा भी नहीं करनी, ठीक ठीक करनी है, अपने हिसाब से आप कर लेना। मैंने तो मेरी तो ये इनफ है, क्योंकि मैं बनाऊंगी इसके साथ पूरी। आज हेजल की फरमाइश पे बन रही है पूरी, आलू और पूरी। इसमें ना बॉयल आना स्टार्ट हो गया है और हम इसको थोड़ी देर ढक के पकाएंगे और फिर थोड़ी देर में देख दाख के बंद कर देंगे। अब मैं इसको ढक देती हूँ, ठीक है। देखो इसका कलर, मैंने ढक के पका रही हूँ इसको, थोड़ी देर और पकने दो फिर हम बंद करेंगे। अब हम बनाएंगे पूरी। पूरी नहीं ये होगी, वो ना वो डालने में दिक्कत हो गई थी, अगली बार ना ठीक बनाऊंगी मैं। ले है जो पूरी खा के बताना मम्मा को कैसा बना है, ठीक है। अभी गर्म है, ठीक है, वेट, थोड़ा ठंडा हो जाएगा ना फिर खाएंगे। मजे मजे आते हुए, चलो पूरी मिलेगी। उस दिन भी बना दूंगी मैं, आज भी खा लो। हाँ तो हमने आलू के पराठे बनाने थे, फिर आलू के पराठे आप रात को ये नहीं बोल रहे थे कि मम्मा पूरी खानी है, फिर मैंने सोचा आलू की सब्जी और पूरी बना देती हूँ, ठीक ठीक है, उस दिन भी बना देंगे, ठीक है। मम्मा खिलाएगी आपको 1 बाइट, थोड़ी गर्म है अभी। एक बार गर्म है, खा के बताना कैसी है। ज़्यादा मिर्ची तो नहीं सब्जी में, आपके चक्कर में मिर्ची नहीं डाली मैंने, इतनी सी डाली बस, थोड़ी सी। सेकंड वाइट दूँ फिर पता चलेगा। बहुत अच्छी, थैंक यू मेरा बेबी। अब मैं एक बाइट और खिला के फिर मैं बनाने जाती हूँ, ठीक है। हम 1 बाइट और खिलाएंगे हेजल को। चलो मेरा बच्चा, मेरा छोटा। मस्त, अच्छी, यम्मी, ठीक है। अब मैं बनाऊँ जाके और फिर ना मैं बना लेती हूँ बहुत सारी, फिर हम बैठ के खाएंगे, डन, ठीक है। मैं आपको गरम गरम देती रहूँगी, ओके, चलो ठीक है। हाँ आप टीवी देख लो, वो खा लो, डन। मैं ले आई हूँ मेरी खाना, ये देखो आपको दिखाती हूँ। ये है मेरा पूरी सब्जी और प्याज, क्योंकि हेजल ना प्याज नहीं खाती, वो पराठा भी बनवाती है तो उसमें प्याज नहीं होते। तो मैं अब आपको मिलती हूँ खा के, आप भी बनाइए और आप भी खाइए और हमें बताइए कैसा बना है, ठीक है हेजू। तो मिलते हैं आपको थोड़ी देर के बाद, मैं भी खा लेती हूँ, ओके। अभी मैं जस्ट कपड़े धो मतलब हटी हूँ, ये देखो, ये मेरे कपड़े, बस कपड़े धो के फ्री हुई हूँ मतलब, और बस अभी करेंगे हम आगे का काम।
बने रही है। भुर्जी भुर्जी खानी है, चाय के साथ। बट चाय तो आपने दूध तो फिनिश कर दिया अपना, दूध तो फिनिश हो गया ये। कोई ना, फिर ऐसे खा लेना आप चाय भुर्जी। दूध हेजल ने पी लिया है अपना दूध, बताओ। हाँ, और मैं पीऊँगी मेरी चाय। आज हमारा बिजी डे था, बिजी डे है ना हेजू। तो अभी मैं पी रही हूँ चाय, ये देखो चाय। बहुत टेस्टी है ये तो। और आज हमने धोए थे कपड़े, बहुत सारे कपड़े तो है ना हेजल, क्योंकि हमने 3-4 दिन हो गए ना हेजल धोए कपड़े। हाँ, तो थक गए, और थकावट के बाद तो चाय ही मिलती है ना। मतलब मिलती क्या है, बनानी पड़ती है चाय। पहले बनाता है, फिर बैठ के मतलब बेड पे बैठ के फिर आराम आराम से पीता है। मजा आ जाता है। मजा आ जाता है। और फिर सबसे काम भी तो हम लग ही रहे हैं सुबह से, जब से उठे हैं, जब से लग ही रहे हैं, साफ सफाई ये वो, कपड़े उपड़े। और आज हेजल, फिर हेजल को मैंने हेजल को भी नहलाया। और आज मैं जल्दी नहीं उठी क्योंकि आज छुट्टी थी। अच्छा, संडे संडे, फंडे। ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। हाँ जी, तो हम पीते रहे हैं जी चाय। कपड़े तो बहुत सारे धोए थे मैंने, बहुत सारे। मम्मी का सुंदर दिख रही है। कितने सुंदर। सबसे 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 सुंदर। यस, आज हमने दोनों ने हेड वॉश किया है क्योंकि आज था संडे, संडे को। ठीक है, और क्या बोलना था मेरे को, बस आज हमारा ये संडे को हमारा दिन ऐसा ही जाता है। ये वो काम करे, घर के कपड़े धोने थे, फिर सुबह आलू पूरी बनाई थी हेजल के लिए, वरना तो संडे को पराठे बनाते हैं, बट आज हेजल बोली मम्मा आलू पूरी, तो आलू पूरी बनाई। फिर उसके बाद मैंने मशीन लगाई, नीचे जाके मोटर चला के आई पानी वाली। फिर बस फिर जब से लगी रही हूँ, फिर अभी नहा धो के हेजल को नहलाया, फिर अब बैठे हैं। फिर मतलब हमने देखा हेजल चाय गिर जाएगी। फिर क्या था, हाँ, फिर हमने बस अब चाय बनाई है, हेजल का दूध और मेरी चाय। क्योंकि बिना चाय तो वैसे भी चाय का टाइम हो ही चुका है, 4 बजने वाले होंगे मे बी, तो चाय का टाइम तो वैसे भी हो ही रखा था। कुछ नहीं खाएंगे तो चाय ही पिएंगे। नहीं, खाने को तो बहुत कुछ है, एप्पल काट देती हूँ मैं आपके लिए, खाना है थोड़ी देर में खा लेना, अभी दूध पिया है ना, मैं थोड़ी देर में काट दूंगी। नहीं, मुझे भुर्जी खानी है। भुर्जी खानी है, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं आपसे, मैं भी लेती हूँ, आप भी पियो। मिलते हैं आपसे थोड़ी देर में, ठीक है, बाय। हमारे यहाँ पे हो चुका है बारिश का मौसम, और हेजल है तो बारिश का मौसम होगा भाई। और देखो हमारे कपड़े उड़े उड़े, हाँ हवा चल रही है और उड़ रहे हैं सारे कपड़े। चलो हम अपने फटाफट कपड़े उतार के मिलते हैं आपसे। यह बारिश, कहाँ जा रहे छोटू? बस इतनी आनी थी, मेरे कपड़े तरवाने थे। क्यों हेजल? और सब कुछ भाग भाग के अंदर किया है हमने, है ना बाबू, है ना मेरे छोटू? हेजू ऐसे करो दोनों हाथ, सर्कल सर्कल घूमो, राउंड एंड राउंड, राउंड एंड राउंड। मजा आ रहा है? हल्की हल्की है ना, बारिश ज्यादा नहीं है ना?
अरे नहीं, फोन ले रखा है ना मैंने हाथ में। आप खेल लो, आप मजे करो। बाबू सिंह, लड्डू सिंह, अले गले कपले हो जाएंगे भाई साहब। अरे भाई साहब, छोटू बेबी, ओए छोटू बेबी ज्यादा आगे भाग ले। अंदर आ जा, अंदर। टेडी आगे बिल्कुल ही। नहीं बाबू, देखियो कितनी टेडी आ रखी हैं। ऐसे तिरछी बारिश है। हाँ ऐसे। हाँ देख ले, फिर चली गई। नो बाबू, तेज है, गिल्ली हो जाओगे आप। बारिश में कौन साइकिल चलाता है? बारिश में कौन साइकिल चलाता है? हैं? देख, आ रही हूँ हेजल को स्टडी। ये देखो, क्योंकि इसका है कल एग्जाम। खा रहे हो? पूरी। पूरी खा रहे हो? अच्छा, उधर देखो पहले। ये खा रही है पूरी, आलू पूरी। हेजल क्या कर रही है? क्या कर रहे हो भाई? अच्छा, अरे आपकी कंघी कर देती हूँ मैं। हाँ ठीक है, लेके आती हूँ। मम्मी कुछ बोल लूं? बोलो। ये क्या बोलना था? अरे वो थी ना, मेरी साइकिल पे मकड़ी थी। मकड़ी थी? हाँ मकड़ी थी, उसको पका रही थी। हम लगा रहे हैं हेजल के सिर में ऑयल। ऑयल मतलब तेल? हैं? मतलब तेल। और अब बैठे हैं। ऑयल का मतलब होता है कि तेल होता है? ऑयल का मतलब होता है कि तेल। हेयर ऑयल। मतलब वो जो ऑयल होता है वो होता है मतलब तेल है? और वो मतलब जो ऑयल होता है ना वो तेल होता है, तो उसको हम बालों में लगाता है। हाँ ऑयल को। हाँ, हेयर ऑयल होता है ना जो, उसको तो बालों में लगाते हैं। और देखो ये मेरी अंगूठी। ऑयल देखो, देखो कितनी सुंदर है ना? और यहाँ बारिश के बाद ऐसा मौसम हो रखा है, काला पीला। काला पीला, काला नीला, काला नीला पीला। हाँ, मौसम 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 मौसम। आहा मजा मजा, आहा मजा आ गया। चंपी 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 जा जा चंपी करो, चंपी करो हेजल की, चंपी करो। हेड मसाज, हेड मसाज, हेड मसाज, हेड मसाज, हेड मसाज, हेड मसाज, हेड हो जा। हेड मसाज, हेड मसाज, हेड मसाज। मसाज करवा लो, हेड मसाज करवा लो, हेड मसाज करा लो भाई, जिन्हें भी करानी है ना? जिसको भी करवाना है हेड मसाज, है ना? यस। इधर कौन करो एक बार।
कुछ नहीं। अब ऊपर करो। की तैयारी हो गई दिल? कैसी स्कूल की तैयारी ठीक हो गई अब, है ना? संडे नहीं, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। यस। देखो फिर मंडे, मंडे के बाद क्या आता है? ट्यूसडे। ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, संडे। यस यस। संडे, मंडे। ऐसे हो। ऐसे सेम हो गया ना मम्मी बेटी। अब ऐसे करके दिखाओ। ना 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 ना। मम्मी मैं ये देखो बच्चों की होती है ये वाली। देखो ये ऐसी शेप की, अलग अलग शेप की आते हैं। देखो और एक मैंने भी पहनी हुई है जेरी। देखो जेरी की, है ना? और ये बहुत सारी है। और ये बहुत सारी है। 4 है, देखो 4 है। 4 देखो 1 और 2 3 4 5। नहीं 5 कैसे हो सकती है? 4 है। 1 2 3 4। 1 2 पहन लेना ये अच्छे 4, से। 5। मैं दिखाती हूँ। दिखा, उंगली निकाल उंगली। अरे मम्मा ये वाली ठीक है। दिखाओ ना, अभी दिखाने के लिए पहन रहे हैं जस्ट। ठीक है। उसके बाद आप एक ही पहन लेना। अभी देखो। दिखाओ। नाइस। क्या बात है, क्या बात है। ओह ओह, डांस निकल गया, डांस निकल गया। डांस निकल जाता है इधर का तो डांस निकल जाता है भाई। मैं भी और कहाँ चले गए? क्या कर रहे हो बेबी? अरे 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 मस्ती। प्रिंसेस आ गई। ये तो प्रिंसेस है ना? मम्मा की तो प्रिंसेस है। आराम से बैठो, आराम से। मम्मी कुछ बहुत सुंदर है आपकी तो। मेरी भी ला दो ऐसी। अच्छा सारे पहना हो गया मम्मा को ही। अब निकाल, रिमूव कर लो इसको। यहाँ पे ले लो, आपकी मैं है। ले लूँ? दे दो यहाँ मम्मा पे को। ले लो, ये मेरी है। ठीक है, डन। अब आप इसके साथ प्ले करोगे? यस। ठीक है, कर लो। अगर आपको हमारा ये व्लॉग थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड कमेंट एंड सब्सक्राइब माय चैनल। और हेज़ल पढ़ाई कर रही है और अभी हम
बस खाना खाया नहीं है, खाना खा के और फिर हम मिलते हैं आपको नेक्स्ट व्लॉग में। नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं को नेक्स्ट व्लॉग में नेक्स्ट व्लॉग में।